मु श्री मधुसूदन दास संयुक्त योगा एवं प्राकृतिक चिकित्सा अनुसंधान संस्थान परिचालना निर्देशक। हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आवर न्यू ब्लॉग। तो फ्रेंड्स आज मो सांगर जो इंस्टीट्यूट अच्छी योगा सेंटर से खोली ताराटा 1 ईयर कंप्लीट हो गला माने वार्षिक उत्सव अच्छी तो सेठ को आसी तो देखो आपण मानक फास्ट केमती कौन डेकोरेशन कर चलो देखो देखते फ्रेंड्स ये हूँ इंस्टीट्यूट सब डेकोरेशन थी ये सजा हो पूजा पूजी हम ये आम सार सार टे हाई कर दिंतु ना कौन नहीं या मो ऑनर शेयर करें वीडियो कंटिन्यू रही दीदी सब बसिक पैकिंग चलाई गेस्ट मान बड़ापा लक्ष्मी वसति सर्वदा ओम जद्देवानां प्राय सब आगुआ आसिक पहुँचा कथा ए पहुँची छुआ गुड़ा कैमरा लगे दीदी दीदी टर्चर के दीदी एक्चुअली आम ड्यूटी जाते ड्यूटी आसला एपटे दीदी केते काम सका सब काम सारिक लगे ड्यूटी जाए पुणी आ दीदी केमती अच्छा ठीक अच्छे ठीक अच्छे ना केमती अच्छा कह ठीक अच्छे ना ठीक ठाक तो चलो फ्रेंड्स वीडियो कंटिन्यू देखिए आगे कौन हो डायलॉग सुनूला श्री जगन्नाथ कर्म करणं यदा तदा तारा बारो ग्रहो नक्षत्राणां अमृतमृत्यमामृतात स्वाहायुधं सनाहायुधं ओम त्र्यंबकं त्यजामहे ओम कामयीक्षणं स्वाहायुधमहर्विदिभ्यै नमो ओम श्रेष्ठतलक्ष्मीष्टपत्नाबुहरात्रि पार्श्वनक्षत्राणि रूपं मसेनं वार्ता ईश्वरनिशानं मुम्मुनिशानं स्वाहा
स्वाहायं महालक्ष्मी दिव्यै नमः भाव आनंद सरस्वती बाजे भीर बाजे देवते जगत ये स्वाहाय नमस्ते सब पहुंचे तो रवा साइड सब हम दे दे साइड पे सब ताको दे अरे अभी हीरो चिकरे कोटा हीरो सेटा मेरा बिस्लो नहीं बच्चों बच्चों सब ताको यहां कब तक बनेगा नामी आचरम ओम जय जगन्नाथ दारविंद्र भावड़ देवी तन्म नामी यमाचरम आचरम आयु तर गुरु माँ मन को बोल से प्रणाम सेकेंड इयर पिला बेस्ट स्टूडेंट अवार्ड दउछंती सेकेंड इयर बेस्ट किए अछि चलो देखिया साका आज सुबह तक मिलना जरूरी पूरा क्लियर स्टेशन मु श्री मधुसूदन दास संयुक्त योगा एवं प्राकृतिक चिकित्सा अनुसंधान संस्थान परिचालना निर्देशक आज आमर संस्थान प्रथम प्रतिष्ठा दिवस पालन करागला विधिबद्ध भाव में पूजापाठ होम कर्म एवं अतिथि मान गहन रे कार्यक्रम संपन्न होइछि। ए अनुष्ठान आज करिवार उद्देश्य जे पिला माने योग और नेचुरोपैथी तथा आयुर्वेद विषय ज्ञान अर्जन करवा। वर्तमान परिस्थिति रे लोकंकर विभिन्न प्रकार दुसाध्य रोग जोटा कि आयुर्वेद प्राकृतिक चिकित्सा और योग प्राणायाम माध्यम रे संपन्न हो पारुछि। आउ योग आयुर्वेद भारतीय संस्कृति भारतीय ज्ञान प्राकृतिक चिकित्सा विषय रे एवं योग प्राणायाम विषय रे योग द्वारा आसन प्राणायाम द्वारा विभिन्न आमर दुसाध्य रोग केमिति उपशम हो पारिबो ठीक हो पारिबो से उपरे पिला मानकु ज्ञान प्रदान करा जाइछि। एवं आम पिला माने एठु शिक्षा लाभ कला परे आमर आशा जे समाने आम ठारू ग्रहण करिथिबा शिक्षा द्वारा समाज और मंगल करि पारिबे एवं आयुर्वेद योग प्राकृतिक चिकित्सा प्राणायाम को सर्वव्यापी करिवे जहा द्वारा रोग नाश करिवार एक माध्यम हो। लोक माने उपकृत होबे अल्प खर्च रे लोक माने विभिन्न रोग रु मुक्ति पाई पारिबे। चलो फ्रेंड्स एटी से पूजा प्रोग्राम से पूजा सब सरला छुआ घर को जाऊँ चलते जाकि देखा राजा कौन व्यवस्था कर देखिए। तो फ्रेंड्स से देखले सेंटर पूजा थिला तो सब छुआ मैंने आसते किसी छुआ आसी ना तो पूजा हो गला। तो आम राजा पंडित आज भिडियो टोटाली देखी नथिबे सी पूरा रोषे कार्य व्यस्त थी बहुत बिजी थी। तो फिलहाल आपण मान सहित मोर भी दर्शन हो मोर भी दर्शन हो आपण सहित भावुची आशा करुँच आपण मैंने भल थे मुझे भलरे अच्छी टे वर्षा पाग भी गलानी कौन करवा कहतु कॉलेज कॉलेज तो पूरा खाली छुट्टी नहीं चली कौन कौन रोषे कर निजे देख चलतु कौन कौन कर देखु राजा कौन कौन हमारे आज पूरी तैयारी फ्रेंड्स मिक्स वेज ओडिया आउ पापड़ आउ सब कौन अच्छी
खाना पीना मतलब सरला कौन है आउ आपण माने खुशी तो बस